नमस्कार दोस्तों, आप सबके सामने आज मैं आयुर्वेद का एक बेहतरीन नुस्खा लेकर आया हूँ। यह नुस्खा जो कि सर्दी, जुकाम, कफ की शिकायत, अस्थमा, नाक से पानी या छींके आना, एलर्जी जिसको हम बोलते हैं, धूल से, धुएं से, अस्थमा, दम घुटना, सांस फूलना, इनमें बेहद ही कारगर है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि 1 मिनट के अंदर इसका आपको फ़ायदा तुरंत नज़र आता है। बहुत ही नायाब नुस्खा है, बहुत तेज़ी से असर करता है और इसके रिज़ल्ट भी मतलब 100% जिसे आप कह सकते हैं, यानी कि जिसने भी इस्तेमाल किया है, पिछले 7-8 साल से हम अपने पेशेंट्स को देते आ रहे हैं, करीब हज़ारों लोगों को दे चुके हैं। कभी भी हमें ऐसी शिकायत नहीं मिली कि इससे आराम ना हुआ हो। तो मेरे मन में आया कि क्यों ना इस नुस्खे को हम सभी के लिए उपलब्ध कराएं, जो कि सिर्फ 2 बूंद की मात्रा में इतना कारगर है और अपना तेज़ी से असर दिखाता है कि कुछ ही सेकंड्स में और लगभग 1 मिनट में मतलब तुरंत राहत देता है। मतलब इसकी 2 बूंद की मात्रा नाक के पास लगा दें और गहरी सांस लेने को कहें, तो जैसे अनुलोम विलोम कपालभाति में हम गहरा सांस लेते हैं तो इसका तुरंत असर दिखाई देता है। और आप एलोपैथिक दवाइयाँ जैसे एंटीहिस्टामिनिक, सिट्राजिन, सीपीएम वगैरह इस तरह की दवाइयाँ लेते हैं तो आप जानते भी हैं कि कितने ज़्यादा इनके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो इन दवाइयों से जितना हम बच सके उतना अच्छा है। और इनहेलर जो आजकल बहुत ज़्यादा प्रचलन में है और ज़्यादातर लोग इसका इस्तेमाल करने लगे हैं, पर ये एक दवा ऐसी है कि जो आप उसकी जगह इस्तेमाल करें तो ये बहुत तेज़ी से आराम भी करेगा और उसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता। और इस दवा को जैसे नाक के द्वारा सूंघते हैं तो इनहेलर की तरह ही ये बिल्कुल अपना असर दिखाता है और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आयुर्वेदिक है पूरी तरह से। बच्चा, बड़ा, लेडीज़, जेंट्स सभी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। किसी बच्चे को निमोनिया हो तो उसको नाक के पास लगा दें, गले पर मालिश करें, कमर की तरफ पसलियों पे मालिश कर दें तो बच्चे को तुरंत आराम नज़र आता है। रात भर जैसे बच्चा जागता है तो उससे भी काफ़ी राहत मिलती है। इस दवा के इस्तेमाल के लिए किसी डॉक्टर से कंसल्टेशन की भी ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि बिल्कुल सेफ़ मेडिसिन है, बाहरी यूज़ के लिए होती है। हाँ, तो किसी भी पेशेंट को और किसी भी बुज़ुर्ग को किसी भी बीमारी से कोई दवा खा रहा हो तो बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के आप उसको दे सकते हैं। बड़े आदमी में 2 बूंद और बच्चे को 1 बूंद की मात्रा सफिशिएंट होती है। दिन में 3 बार सुबह, दोपहर, शाम लगवाएं। अगर ज़्यादा दिक्कत नहीं है तो सुबह शाम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हाँ, तो दोस्तों बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है और इसकी कीमत इसमें बता दी गई है। किस प्रकार मंगाने का इसमें फ़ोन नंबर इसमें दिया हुआ है वीडियो में हमारा। आप इस नंबर पर कांटेक्ट करके मंगा सकते हैं। और इस दवा का एक ख़ास बात ये है कि किस तरह से काम करती है। यह दवा जो हमारी सांस की नलियाँ होती हैं, इनमें किसी भी इन्फेक्शन की वजह से या किसी भी वजह से जब सूजन आ जाती है, एक स्वेलिंग क्रिएट होती है जिससे जो विंड पाइप, जो ट्रैकिया हमारा होता है, उसकी वो नली में जो हवा के आवागमन का जो रास्ता है वो सिकुड़ जाता है, क्योंकि अंदर एक सूजन टाइप आ जाती है, इसमें कफ का स्राव होने लगता है। तो ये कफ को पिघाल के पानी बनाता है, बिल्कुल लिक्विड स्टेट में कर देता है ताकि वो आराम से बह के बाहर आ जाए। और दूसरा, उस सूजन को कम करता है, साथ साथ इन्फेक्शन को कम करने में भी इसकी काफ़ी ताकत देखी गई है। और नज़ले जुकाम में तो ये तुरंत असर करता है 1 मिनट से पहले। तो दोस्तों इसे ज़रूर आजमाइए आप नुस्खे को और देखें इसका रिज़ल्ट और हमें कमेंट में लिखें। धन्यवाद।